it's me Hafız Uqaili and welcome back to my channel. मेरी सुबह बहुत अजीब तरीके से हुई है, मैं आपको बताती हूँ। अभी मैं जा रही हूँ नाश्ता लेने जाती हूँ। 12 बज के और ख़त्म ना हो जाए, इसलिए लेट्स गो जल्दी से। ये है आज का मेरा नाश्ता, चाय पराठा एंड 3 खजूर। ऑब्वियसली मैं उठी हूँ एंड आई जस्ट सडनली सा कि अपडेट हो गई है खुद को। आफ्टर 2 AM खुद ही अपडेट हो जाती है मोबाइल एंड देन ओके मैंने कर लिया और मेरे पास ऑप्शन आ गया आपकी मोबाइल अपडेट हो गई, ठीक है ना। आई वाज लाइक ओके एंड देन मैंने जैसे ही गैलरी खोली तो उसमें जो मेरे ब्लॉग्स थे वो है ही नहीं, जो मेरे पिक्चर्स वीडियोस थी वो है ही नहीं। एंड फिर मैंने मोबाइल बंद की है, फिर से ओपन की है, SD कार्ड रिमूव किया, फिर से लगाया है मैंने। हमारी पिक्चर्स एंड वीडियोस वेयर आर दे। ब्लॉग्स तो आ गए, जो मैंने वीडियोस वगैरह बनाई थी वो आ गए, बट वो तो आ गई। उसके बाद कल ही मैंने क्या किया था, मैंने बस व्हाट्सएप पे आ रहा था स्टोरेज फुल, तो मैंने खोल के मैंने थोड़ा सा डिलीट कर रही थी कन्वर्सेशन वगैरह व्हाटएवर, तो उसमें ही पता नहीं व्हाट्सएप इमेजेस और व्हाट्सएप वीडियोस डिलीट हो गई। तो मेरे पास अभी सिर्फ 3 और 4 व्हाट्सएप इमेजेस हैं और 2 और 3 वीडियोस हैं व्हाट्सएप वीडियोस। सो वो तो सारी उड़ गई हैं, ख़त्म हो गई हैं व्हाट्सएप वीडियोस व्हाट्सएप इमेजेस। बाकी मेरे पास ब्लॉग पड़े हैं, अगर ब्लॉग जाते तो हो जाता मेरे को, और फ़िलहाल मेरे को पिक्चर्स तो इतना नहीं है। ओके हैपन। सो या ये कुछ हुआ मेरे साथ सुबह को। सो खैर अभी हम ब्रेकफास्ट करते हैं एंड उसके बाद फिर देखते हैं आज का प्लान कैसा है। आई हैव सो मच वर्क टू डू एज ऑलवेज। एडिटिंग इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट। मेरा ये सारा ज़ख्म हो गया फिर से, एंड ऑब्वियसली बात ये होता जा रहा है। लंच के लिए हम जाते हैं किचन में, मेरी बहन चली गई है, देखते हैं क्या है आज लंच में। ऑब्वियसली इट्स ऑब्वियस, वाओ ऑब्वियसली इट्स ऑब्वियस। वेल लेट्स गो। Nice. Yeah, probably it's the last time we are eating biryani right now. घर की बिरयानी है, 3 दिन चल रही है बिकॉज ज़्यादा थी एंड या और अभी मैं थोड़ा सा धूप दे रही हूँ। यू नो ठंड में बहुत अच्छी होती है धूप, वैसे भी मुझे पसंद भी है। एंड या आज जुम्मा है, सो कुछ करके उसके बाद जुम्मा नमाज़ पढ़नी है, माशी पढ़ना है, और फिर आज मुझे कहीं और जाना है। आज कुछ मैं नया एक्सप्लोर करूँगी, so stay tuned with me for that. Okay, so ready to go. शर्ट जो है गिफ्ट में मिली थी, तो आप सबको मेरी पूरी फैमिली की तरफ से आप सबको जुम्मा मुबारक। रिमेंबर मी एंड माई फैमिली इन योर प्रेयर्स। ये मेरी दोस्त ने मुझे दिया था और ये मेरे बर्थडे गिफ्ट मिला था, सो आई एम लाइकिंग इट, आई लव्ड इट। एंड फिलहाल और मैं पहले पिक्चर सेशन करती हूँ, उसके बाद फिर हम नीचे जाएंगे इंशाल्लाह। कहाँ जा रही हूँ मैं थोड़ी देर में बता दूँगी एंड जस्ट होप देख लूँ। मैंने पिक्चर्स वीडियोस ले ली है एंड अभी मैं फिर से जाती हूँ एंड लेट्स सी मैं नीचे जा रही हूँ। सो मैंने पिक्चर्स वीडियोस ले ली है, यू विल गेट टू सी इट ऑन माई इंस्टाग्राम, सो डोंट फॉरगेट टू फॉलो मी इंस्टाग्राम। आई हैव 3 इंस्टाग्राम अकाउंट्स, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सो गो एंड फॉलो मी देयर। एंड या अभी थोड़ा सा मैं पानी पी लूँ। अच्छा जी, तो मैं अभी यहाँ पे वॉक कर रही हूँ और ये रहा चांद। अच्छा जी, तो ये जो आपने क्लिप्स देखी है और इसमें मैं यहाँ पे ये पीछे जिम में ये मैं देखने आई थी एंड या मैंने देख लिया। टुडे वाज द मोस्ट इम्पोर्टेंट लाइक फॉर मी टू विजिट जिम ऑब्वियसली, ठीक है ना। आई एम ऑब्सेस्ड विद जिम्स एंड सो यार ये रहा मेरा कैलसी। इसमें पे जिम पे ज़्यादा वीडियोस वगैरह अलाउ नहीं थी, सो जैसे मैंने नहीं बनाई, मैंने सिर्फ विज़िट किया और मैंने उनसे पूछा कि कैसा होगा। ये मैं इस फुल गेट पे, ये गेट एंड ये है यूनिवर्सिटी नहीं हॉस्टल। जिम देखने आई थी मोस्ट इम्पॉर्टेंट। मैंने सोचा कि मैं Day 3 पे मैं जिम देखूँगी, सो मैंने जिम देखा है, विज़िट किया है। मेरा बहुत दिल था, मेरी ख्वाहिश थी, पूरी होगी एंड करने का तो वो देखेंगे, फिलहाल तो कुछ नहीं है। और या अभी मैं कैलसी पी रही हूँ, थोड़ा सा वॉक करी हूँ, थोड़ा सा मैं बैठूँगी यहाँ पे, कुछ वीडियोस बनाऊँगी यहाँ पे रख के पिक्चर्स। सो यार थोड़ा सा कैंडिड बनाएंगे एंड उसके बाद
जाएंगे वापस। मेरी बहन को मैंने छोड़ दिया, मैं आती हूँ, देख के आती हूँ। सो या ये रहा चाँद और ये रहा सूरज। तो मैं यहाँ तक आ गई, तो यहाँ पे मैं आके बैठी हुई हूँ, ठीक है। सो ये मैं बैठी हूँ अभी। सो ये सारे के सारे कबूतर बैठे हुए हैं और मेरे पीछे भी था एक, पता नहीं किधर गया। ये देखो सारे। तो अभी मैं यहाँ पे बैठी थी, उसके बाद फिर उनका कॉल आया कि अभी कहाँ पे, मैंने कहा मैं हॉस्टल में। एंड शी सेड तो जाओ अंदर जाके पूछो मेस में कि कुछ है रिफ्रेशमेंट में लाइक समोसा रोल हो गया। तो मैं गई वापस, तो नहीं थे, ठीक है ना। फिर मैं यहाँ पे आ गई एंड देन उसने कहा फिर से जाओ पूछो कब आएगा। मैं फिर से गई हूँ एंड कहा ख़त्म हो गया। सो या और अभी यहाँ मैं फिर से आके बैठ गई हूँ एंड अभी सनसेट होने वाला है, ठीक है ना। सो या सनसेट होने वाला है एंड अभी मैं थोड़ा सा मी टाइम एंजॉय करती हूँ, थोड़ा सा नेचर को, हवा को, चाँद सूरज को मैं देखती हूँ एंड शायद मैं कुछ एडिटिंग कर लूँ अभी। बट हाँ अभी 5:15 बजेंगे तो मैं जाऊँ। मैं ऐसा दिन गुजार रही हूँ जो कि मैंने ऑलरेडी प्लान करके रखा था। मैं आज जिम विज़िट करूँगी, उसके बाद फिर कुछ वीडियोस वगैरह पिक्चर्स होगी ना, क्योंकि आज न्यू ड्रेस पहना है तो पिक्चर्स भी होनी चाहिए, वीडियोस भी होनी चाहिए, थोड़ा सा ट्रेंड भी बना लिया। एंड तीसरा दिन डलने को है। मच्छर यहाँ पे बहुत है। अच्छा इतनी ठंड भी नहीं है, इतनी ज़्यादा ठंड भी नहीं है, बट हवा अच्छी चल रही है, थोड़ा सा रिलैक्स मोड, यू नो, काम। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट यार, लिटरली इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी। यू नो 2024 से पहले अगर आप इट्स वेरी गुड फॉर योर हेल्थ, मेंटल हेल्थ, फिज़िकल हेल्थ। बहुत घंटे से भी ऊपर हो गया मैं वॉक कर रही थी। उसके बाद अभी मैं 4 बजे की निकली हूँ और अभी 5:15 पता नहीं कितने होने वाले। सो अभी मैं यहाँ पे 5:15 बजे के मतलब हो जाएंगे, फिर मैं पहुँच जाऊँगी। सो यार दिस इज़ हाउ आई एम स्पेंडिंग माई थर्ड डे इन हॉस्टल। हाँ मैं एक चीज़ बता दूँ कि जब तक मैं यहाँ पे ऑब्वियसली मैं स्नैपचैट पे पब्लिक स्टोरी में पोस्ट कर, अगर अभी तक आपने मुझे स्नैपचैट पे ऐड नहीं किया है सो मेक श्योर टू एडिट मी ऑन स्नैपचैट टू। सो मैं फ्रीक्वेंटली जब भी होता है स्नैप निकाल के मैं भेज देती हूँ। सो अगर आपको जल्दी दिखना है, ब्लॉग से भी जल्दी आपको दिखना है तो द फर्स्ट वन इज़ स्नैपचैट एंड देन इंस्टाग्राम। पिक्चर्स आपको देखने को मिल जाएगी इंस्टाग्राम पे। सो मेक श्योर टू फॉलो मी ऑन देयर, ओके। एंड ये अभी चलते हैं, बहुत देर हो गई है, मैं बिल्कुल आराम से बैठी हुई हूँ। चल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मिल्क इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो बच्चे नहीं पीते पिया करें। आई लव इट। नज़र लग गई, नज़र लग गई। लेट्स गो। बाहर का कुछ ऐसा माहौल है, वो दूर दूर से कुछ नज़र नहीं आ रहा क्योंकि फॉग है और सिर्फ लाइट्स नज़र आ रही साहब। ये लो एक मेरी चेंज कर लिया बिकॉज वो बिल्कुल नया था सबसे वजह से मैंने कहा चलो। सो या अभी हम जा रहे हैं डिनर के लिए एंड सॉरी मिस पे मेरी बहन हो गया और रही एंड ये रहा सूप। डिनर कर लिया है और मेरी एक चीज़ पड़ी हुई है रूम में, वो मैं खाऊँ। जा रहे हैं, पहले हम थे अभी के फ्रेंड रूम में, हम थोड़ा सा गपशप कर रहे थे एंड नाउ वी आर गोइंग टू आवर। तो ये लिया है, इससे इतनी क्या ऑब्सेशन है भाई, व्हाट इज ऑब्सेस्ड, लाइक शी इज सो ऑब्सेस्ड विद द सोप। हर एक आउटफिट के साथ, हर एक आउटफिट के साथ न्यू लिया है इसने, पता नहीं क्या है इतने सो ऑब्सेशन। कलर का सूट पहना है उसके हिसाब से, मैंने तो कभी नहीं देखा ये आपको पहनते हुए। ये गोल्डन जाएगा इसके साथ, इसके साथ ये जाएगा मेहरून। So cute, this is so cute, so cute। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये, मतलब कुछ भी। ये मैं अभी
दिखा रही थी, मेरी की पड़ी हुई। सो लेट्स सी, जो मैंने सेटिंग की थी वैसा का वैसा ही हो गया, ठीक है ना। आप देखा होगा कितना मैंने अच्छी तरीके से साफ़ किया था, एंड वैसे का वैसा ही हो गया। वेल ये मेरी पानी की बोतल है, इसकी पानी की बोतल है, बिकॉज मैं पानी बहुत ज़्यादा पीती हूँ एंड शी से तुम ख़त्म कर देती हो, सो इसलिए। एंड हियर इट इज़। अभी ये मैं इसको है ना यहाँ पे रखूँगी और ये मेरी जगह पे हो गया। तो जी इस व्लॉग को करती हूँ मैं अभी यहाँ पे एंड। एंड आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आए तो क्या करना होता है, लाइक दिस वीडियो, कमेंट एंड शेयर, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल, हिट द बेल आइकन, ताकि आप कोई भी वीडियो अपडेट आप मिस ना कर पाओ। एंड एंड मेरा स्नैपचैट। तो जी मैं अभी नहीं जाने वाली सोने, मैं अपना काम करने वाली हूँ। सो दैट्स इट, सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज़, यहाँ से दुआ में याद, पाकिस्तान जिंदाबाद, स्टे कनेक्टेड। स्टोरेज नहीं है बेटा, बंद करो।